हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय अनदर व्लॉग। आपने मेरी मैकेनिज़्म वाली वीडियो पे बहुत सपोर्ट दिखाया था। आज मैं आपको फिर वो वॉशिंग मशीन का मैकेनिज़्म दोबारा दिखाता हूँ। ये देखिए, आज पास से देखिए, ये वही पंखा है जो मैंने उस दिन दिखाया था आपको। उस दिन मैं आपको पास से नहीं दिखा पाया था, इसलिए आज देख लीजिए। और एक चीज़ और दिखानी है लास्ट में आपको, चले दिखाई देता हूँ इसे। आप वीडियो का एंड करते हैं इसी के साथ। और हर हर महादेव।